21 डेज 21 टिप्स फॉर नेचुरल हीलिंग। आज डे 2 में मेरे ब्रदर की ही स्टोरी है। उन्हें चाइल्डहुड में फ्रीक्वेंट कफ रहता था, तो तब मेरी दादी उनको ये रेमेडी दिया करती थी। ये रेमेडी हमारे घर में अभी भी एक कफ सिरप की तरह काम करती है। ये एक रिसर्च में भी प्रूव हुआ है कि हनी एंड डेक्स्ट्रोमेथोर्फन, जो कफ एंड कोल्ड की मेडिसिन में प्रेजेंट होता है, ये दोनों ही सिमिलर काम करती है कफ को सप्रेस करने में। इंग्रेडिएंट्स जैसे टर्मरिक, जिंजर, तुलसी में एंटीवायरल, एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ होती है जो कफ को हील करने में हेल्प करती है। अगर आपको भी ऐसे सिम्टम्स या लो इम्यूनिटी रहती है, देन डू ट्राई दिस माई ग्रैंड मदर्स रेमेडी।